अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़े का झटपट इंस्टेंट बनने वाला गाजर और हरी मिर्चों का अचार। जिनको लहसुन पसंद है उन्हें तो बहुत ही पसंद आने वाला है ये अचार। इसके लिए मैंने ली है यहाँ पे 5 गाजरें जो छोटी बड़ी है, और इसको इस तरीके से मैं बीच से काटूंगी और फिर लंबाई में काट लूँगी, मतलब लंबा लंबा काटना है। 4 बड़े साइज़ की मैंने हरी मिर्चें ली हैं और इसको भी इसी तरीके से लंबाई में काट लेंगे, ठीक है। और 3 जवे मैं लूँगी लहसुन के और इसको ग्रेट करेंगे अभी के अभी फ्रेश। मसालों में मैंने लिया है 1 टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून मैंने लिया है लाल मिर्चों का पाउडर और 1 ही टीस्पून है कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। चाहे तो डालें और ना चाहें तो रहने दें, इससे ये कि अच्छा कलर हो जाता है और थोड़ा मसाला बन जाता है। 1 टीस्पून है नमक और 3 टेबल स्पून मैंने लिया है ऑलिव ऑयल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल या फिर सरसों का तेल ले सकते हैं। अब गाजर और जो हरी मिर्चें थी उनको मैंने इस तरीके से लंबाई में काट लिया, और सबसे पहला काम अब ये करना है कि इसके अंदर नमक को डाल देना है। नमक डाल के अच्छे से इसको पहले मिक्स करेंगे और फिर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इससे ये होगा कि नमक जो है वो अपना पानी छोड़ देगा और अपना फ्लेवर जो है वो गाजरों में भी डाल देगा, और जो पानी छोड़ेगा उसको हमें फेंकना पड़ेगा, ठीक है। तो 10 मिनट के लिए वेट करते हैं और फिर मिलते हैं। अब 10 मिनट हो गए हैं और नमक का पानी बिल्कुल अच्छे से निकल गया है। ये स्टेप इसलिए करते हैं कि अगर आपको अचार को थोड़े दिन के लिए रखना है तो आपके अचार की लाइफ जो है वो थोड़ी सी बढ़ जाती है, और अगर आपको ये अचार उसी दिन कंज्यूम करना है, मतलब उसी वक्त खा लेना है, तो फिर आपको ये स्टेप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारे मसाले एक साथ डाल के आप बना सकते हैं। और बाकी के जो मसाले थे वो डाल दिए, और जो लहसुन था उसको मैंने ग्रेट कर लिया था। रखा हुआ इस्तेमाल नहीं करेंगे, जो फ्रिज में पड़ा होता है ना वो नहीं इस्तेमाल करेंगे। इससे ये होता है कि एक तो टेस्ट अच्छा बनता है, और दूसरा ये कि जो लहसुन होता है इसका जब छिलका उतारते हैं तो सिर्फ 15 मिनट के बाद ही वो अपनी मेडिसिनल वैल्यूज़ खोना स्टार्ट कर देता है, इसलिए। और जो तेल था वो डाल दिया, और आप चाहें तो इसकी जगह पे सरसों का तेल डाल सकते हैं, लेकिन रिफाइंड ऑयल मैं कभी प्रिफर नहीं करूँगी। बाकी आपकी अपनी चॉइस है, डाला जा सकता है वैसे। इसको बस अच्छे से मिक्स करेंगे। बस एक हल्की सी शाइन इसके अंदर होनी चाहिए। आप देखें कि अगर नहीं है तो थोड़ा सा तेल और डाल सकते हैं। ये मैंने निकाल दिया इसको प्लेट में। और मैं ये भी कहूँगी कि जब भी आप किसी चीज़ को निकालें तो प्लेट का कलर कंट्रास्ट का ध्यान रखा करें। इससे ये होता है कि एक मामूली सी चीज़ भी जो है वो अपनी एक वैल्यू बना लेती है, और इसको जो है वो आपको 1 हफ्ते के अंदर अंदर खा लेना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर कोई प्रिजर्वेटिव्स नहीं है, और इसको आपको फ्रिज में रखना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद है रेसिपी अच्छी लगी होगी, और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन मिल सके।